हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ नाइट स्काई बर्ड ड्राइंग, जिसका मैं आपको ट्यूटोरियल दिखाने वाली हूँ। सो लेट्स स्टार्ट टुडेज वीडियो। बिफोर गोइंग टू वीडियो, इस वीडियो को बहुत मेहनत लगी है बिकॉज एक घंटे की ड्राइंग 10 मिनट में आपको बताना इज़ अ वेरी बिग टास्क। सो हिट लाइक बटन, ऑल्सो शेयर दिस वीडियो टू योर फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स ताकि वो भी ये ड्राइंग कर सके। एंड कमेंट करना ना भूले कि आपको आज की ड्राइंग कैसी लगती है और आपने ट्राई की या नहीं, वो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल #रुद्रा शिंदे। सो लेट्स स्टार्ट। सो यहाँ पे मैंने लिए हैं कैमलिन के पोस्टर कलर्स विच आर 14 शेड्स कलर। एंड ये पोस्टर कलर्स आपको कहीं भी आसानी से मिल जाएंगे। सो द फर्स्ट थिंग इज यहाँ पे मैंने ले लिया है वाइट कलर, देन मैंने लिया है कोबाल्ट ब्लू कलर एंड पोस्टर वाइट कलर। तो मैंने सिर्फ 3 कलर्स लिए हैं और 3 कलर्स में हमारी पेंटिंग हो जाएगी, लेकिन 3 कलर्स में से हमें 5 कलर्स बनाने हैं, 2 कलर्स ही बनाने हैं एक्चुअली। सो वो है यहाँ पे मैंने लिया है कोबाल्ट ब्लू, जिसमें मैंने कोबाल्ट ब्लू प्लस वाइट ऐड किया है और लाइट कोबाल्ट ब्लू बना लिया है। फिर इसमें मैंने कोबाल्ट ब्लू एंड वाइट ही ऐड किया है, लेकिन इसमें मैंने थोड़ा ज़्यादा कोबाल्ट ब्लू ऐड किया है, इसमें कम कोबाल्ट ब्लू ऐड किया है। सो ये लाइट ही डार्क है, आपको कैमरे में उतना डिफरेंस नहीं दिखेगा, लेकिन इसमें डिफरेंस है। देन मैंने लिया है वाइट कलर, देन मैंने लिया है पोस्टर ब्लैक कलर एंड देन मैंने लिया है कोबाल्ट ब्लू कलर। ओके, सो लेट्स स्टार्ट पेंटिंग। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें आधा पार्ट मतलब थोड़ा सा ही पार्ट वाइट करना है, उसके बाद लाइट कोबाल्ट ब्लू करना है, ये वाला लाइट कोबाल्ट ब्लू, उसके बाद थोड़ा सा डार्क कोबाल्ट ब्लू का एक करना है, उसके बाद आपको कोबाल्ट ब्लू देना है। एंड ब्लैक हम सबसे लास्ट यूज़ करेंगे बिकॉज ब्लैक जल्दी से मिक्स हो जाता है, इसलिए हम ब्लैक लास्ट ही यूज़ करेंगे। सो चलो लेट्स स्टार्ट। जैसे सूरज ने मुस्कुरा